अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। ये चीज़ें चेक करें, ज़बरदस्त और ख़ूबसूरत माशाल्लाह। मेरा चैनल सब्सक्राइब करें इंशाल्लाह। रोज़ाना के आपको नई वीडियो इंशाल्लाह मिलती रहे माशाल्लाह। टोटल 8 दाने ये बिल्कुल आपको सस्ते दाम में मिलेंगे। बिल्कुल 3 इनमें से फीमेल हैं जो बिल्कुल एक गुलाबी नोज़ में कोई दाग धब्बा भी नहीं है इंशाल्लाह। कोई गारंटी के साथ माशाल्लाह प्योर गुलाबी है माशाल्लाह। चीज़ें चेक करें, ज़बरदस्त और ख़ूबसूरत आला चीज़ें हैं। जो जल्दी रब्ता करेगा इंशाल्लाह ये उसी के होंगे माशाल्लाह। चीज़ें चेक करें, ज़बरदस्त और बेहतरीन। हमारा व्हाट्सअप नंबर 0341625778 ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है। इस पर रब्ता करें इंशाल्लाह। ये आप चंद दाने उठा सकें माशाल्लाह। ज़बरदस्त और फिर इसको भी माशाल्लाह चेक करें, बिल्कुल गुलाबी, आंखें भी सफ़ेद माशाल्लाह। कोई दाग धब्बा नहीं, गारंटी के साथ ये प्योर गुलाबी है माशाल्लाह। चीज़ें चेक करें माशाल्लाह, बेहतरीन तो आला चीज़ें हैं माशाल्लाह। हमारा चैनल सब्सक्राइब करें इंशाल्लाह, तो आपको रोज़ाना की नई वीडियो मिलती रहे बिस्मिल्लाह गोट फार्म से इंशाल्लाह माशाल्लाह। चीज़ें चेक करें, ज़बरदस्त और क्वालिटी में एक नंबर है। लोकेशन डेरा गाजी खान है। जो जल्दी रब्ता करेगा इंशाल्लाह ये सारे दाने उसी के होंगे माशाल्लाह। अगर एक आध भी लेंगे वो भी आपको मिल जाएगा माशाल्लाह। चीज़ें चेक करें, ज़बरदस्त और बेहतरीन तो आला चीज़ें। ये भी फीमेल आ रही है, ये भी फीमेल है। चीज़ें चेक करें माशाल्लाह। और टाइडा भी ये गुलाबी नोज़ में बिल्कुल ये सारे के सारे आपको दाने मिल सकते हैं माशाल्लाह। चेक करें, ज़बरदस्त और बेहतरीन चीज़ें हैं। बिस्मिल्लाह गोट फार्म को आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें इंशाल्लाह। आपको रोज़ाना की नई वीडियो मिलती रहे भाइयों को माशाल्लाह। चीज़ें चेक करें, ज़बरदस्त और क्वालिटी में एक नंबर। सारे के सारे माशाल्लाह खड़े कानों में माशाल्लाह बेहतरीन तो आला चीज़ें हैं।